अखलाक की बरकत से कारोबार भी बढ़ता है, अखलाक की बरकत से इज्जत भी बढ़ती है, तरक्की मिलती है उसको। एक ही इदारे में दो बंदे जॉब कर रहे हैं, एक सबसे दोस्ती प्यार मोहब्बत टेक केयर करने वाला और एक सबसे लड़ने वाला, बताओ तरक्की किसको मिलेगी? बाअखलाक को तरक्की मिलेगी। यानी ये कि वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, लोगों से अच्छी बात कहो, ये आपके कारोबार में तरक्की करवा देगा, ये आपकी नौकरी में तरक्की करवाएगा, ये आपकी इज्जत में तरक्की करवाएगा, ये आपके फैमिली में मोहब्बतों को बढ़ाएगा।